दोस्तों आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि अमेज़ॉन पर लिया आर्ट स्ट्रीट का फ़ोटो फ्रेम जो है वो कैसा है एंड क्या इसकी क्वालिटी है। आप जब परचेज़ करते हैं तो इसमें आपको अंदर क्या क्या मिलता है, जो ग्लास है उसकी क्वालिटी कैसी है एंड ये आपको परचेज़ करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। तो पहले हम अनबॉक्सिंग करेंगे और उसके बाद हम जो है बाकी डिटेल आपको अलॉन्ग विद द वीडियो आपको बताएंगे। छोटी सी वीडियो रहने वाली है, आपको ये डेफिनेटली पसंद आएगी। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए एंड वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर करिएगा। तो दोस्तों ये है हमारा जो अमेज़ॉन से मंगाया है आर्ट स्ट्रीट का ये फोटो फ्रेम है एंड आप अनबॉक्सिंग करते टाइम अमेज़ॉन से मंगाया है, देख सकते हैं ये अमेज़ॉन की इस पर ब्रांडिंग भी है। जब हम इसको यहाँ पर ओपन कर रहे हैं तो अंदर फ्रेम्स जो है वो एक थर्माकोल के जो एक चैम्बर सेट बना हुआ है उसमें रखे हुए हैं। ये आपका सबसे बड़ा फ्रेम है जो कि 8x10 साइज़ का है, ब्लैक कलर में है। ये भी 8x10 साइज़ का है और इसमें कई साइज़ के डिफरेंट साइज़ के जो है फोटो फ्रेम्स आते हैं। आपको मैं एक एक करके यहाँ पर जो है वो सारे फोटो फ्रेम्स जो है दिखा रहा हूँ। ये फोटो फ्रेम उससे छोटा है, ये 6x8 साइज़ का होगा आई गेस, क्योंकि इसमें साइज़ मेंशन नहीं है, बट फिर भी एक बार मैं स्क्रीनशॉट डाल दूंगा कि किस साइज़ के जो है कितने फ्रेम्स आपको यहाँ पर मिलते हैं। टोटल इसमें जो है वो 16 फ्रेम्स मिलते हैं। ये 5x7 का है, डेफिनेटली वो 6x8 ही रहा होगा पीछे वाला। ये 5x7 का है एंड ये सबसे छोटा फ्रेम है इसमें जो अभी आप देख रहे हैं ये 4x6 साइज का है। साइजेस अगर हम बात करें तो बहुत एक्यूरेट नहीं है। आप मानिए जितना साइज मैं आपसे बोल रहा हूँ फोटो उनसे आधा इंच कम ही आपको छोटी लगानी होगी और उसके बाद ही जो है आप अच्छे से जो है वहाँ पर फोटो जो है विजिबल होगी। साथ में ये क्लिप्स मिलती हैं जिनसे आप फोटो टांगेंगे और एक ये वाटर लेवलर मिलता है जिससे आप जो है लगाते टाइम लेवल करेंगे कि वॉल पर एकदम सीधा है कि नहीं। जब ये जो ब्लैंक स्पेस दिख रहा है हल्का सा डॉट वाटर की वो एकदम बीचों बीच में होगी, इसका मतलब जो है वो फ्रेम अब एकदम सीधा है। तो ये लगाकर भी मैं आपको किसी वीडियो में दिखाऊंगा। तो आपको लगाने के लिए भी इसमें सारी क्लिप्स मिलती हैं। अब अगर एक फ्रेम ओपन करके देखते हैं कि बेसिकली क्वालिटी कैसी है इसकी, मतलब जो ग्लास शीट फ्रंट में दी गई है वो कैसी है एंड स्टडी है या नहीं है। तो यहाँ पर मैं इसकी अभी पॉलिथीन खोल लेता हूँ और उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए फ्रंट में इसमें प्रोटेक्शन के लिए भी एक वो लगा हुआ है एंड ये जो है आपका 6x8 फोटो का साइज़ है। पीछे क्लिप्स लगी हुई हैं, जिन क्लिप्स को हम धीरे धीरे उठा देंगे, जिसके बाद जो कार्ड बोर्ड लगा हुआ है या हार्ड बोर्ड लगा हुआ है वो निकल आएगा। ये टांगने के लिए क्लिप है, इसको ऐसे निकाला। तो अब देखिए यहाँ पर ये फोटो आपको लगानी है। जब आप अपनी फोटो लगाएंगे और उसके लास्ट में जो है एक ग्लास की शीट है। बेसिकली ये ग्लास की शीट नहीं है, ये एक तरह की प्लास्टिक की शीट है जो स्टर्डी या वैसे नहीं है, देखिए मुड़ रही है। हालांकि इसके फ्रंट और बैक दोनों पे एक फिल्म चिपकी हुई है, जब आप उसको निकाल देंगे तभी आपको क्रिस्टल क्लियर जो है फोटो विजिबल होगी। तो ये प्लास्टिक शीट है, ग्लास शीट नहीं है, तो ये कंफ्यूज मत होइएगा। एंड ठीक क्वालिटी है, मैं बहुत अच्छी नहीं बोलूँगा क्योंकि जिस हिसाब से ये 16 फ्रेम 1600 रुपए के हैं, थोड़ा सा मैं बेहतर क्वालिटी एक्सपेक्ट कर रहा था। इसमें ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि आप बहुत स्टर्डी है या बहुत लंबे चलेंगे। अगर एक फ्रेम ऊपर से नीचे थोड़ा भी गिर जाता है डेफिनेटली ये टूट जाएगा। तो कुछ फ्रेम्स में पीछे जो है वो हार्डबोर्ड टाइप का लगा हुआ है और कुछ फ्रेम्स में जो पीछे है वो एक पतली सी सिर्फ दफ्ती टाइप की लगी हुई है, जो कागज की जो हार्ड पेपर की बनी हुई दफ्ती होती है वो लगी हुई है। जैसा कि मैं ये फ्रेम ओपन कर रहा हूं, अभी आपको यहां पर मैं दिखाता हूं। तो ये देखिए ये जो छोटा वाला फ्रेम है इसमें हम पीछे की क्लिप्स जब ओपन करेंगे तो आपको देखेंगे पीछे जो जैसा हार्डबोर्ड था वो नहीं है, इसमें एक दफ्ती टाइप की लगी हुई है। हाँ, फोटो को होल्ड करने के लिए इनफ है, बट क्वालिटी वाइज जो है मैं नहीं कहूँगा कि ये एक बहुत अच्छा फोटो फ्रेम है। तो इस तरह से आपको ये फोटो फ्रेम मिलता है। हाँ, अगर हम बोलें अगर आप लेना चाहें तो डेफिनेटली ले सकते हैं। लगाने के बाद ये कैसा लगता है ये भी हम आपको जरूर दिखाएंगे और मैं स्क्रीनशॉट एक डाल दे रहा हूँ कि ये फ्रेम जो है आप कैसे जो है एडजस्ट कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको ये हेल्पफुल लगी होगी। चैनल को सब्सक्राइब करिए एंड वीडियो को शेयर करिए।